तो दोस्तों इस गाड़ी की पहले आवाज़ सुनो, फिर मैं बताता हूँ इसके बारे में कि इसमें किस चीज़ की आवाज़ है। तो दोस्तों आपने आवाज़ तो सुन ली है, इसको फटाफट लेके चलते हैं शॉप पे, फिर खोलते हैं, फिर इसका करते हैं इंजन डाउन, फिर दिखाते हैं आपको कि इसमें किस चीज़ की आवाज़ है। तो दोस्तों फटाफट लेके चलते हैं। इसकी चेन बिल्कुल कट गई है, ये रहा इसके रोकर, ये रोकर की अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसको फिट कैसे करते हैं। ये जो पिन है ये इसके अंदर लॉक होती है, ये वाले रोकर दोनों जो एक साथ आते हैं। ये रोकर हो गया, इसको डालना, ये वाली पिन डालनी है, थोड़ा ऑयल लगा लेना। तो दोस्तों बाकी पूरी वीडियो मिलेगी यूट्यूब में, जरूर चेक करें।